Good morning. I'm here if you have any questions or doubts regarding the last classes or anything. So if you want to ask anything, please put it up on the chat board.
Himalay Bhardwaj is a very smart guy. हमको सब दिख रहा है. अच्छा, इसके साथ साथ इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन पुट इट अप ऑन द चैट सेक्शन. आई एम अवेलेबल टू आंसर एनीथिंग. आई विल स्टार्ट द लेक्चर व्हेन इट्स टाइम. अभी तो टाइम हुआ नहीं है. देयर इज प्लस वी हैव टू गिव सम ग्रेस टाइम फॉर पीपल टू जॉइन इन. तब तक वी विल डू क्विजेस एंड वी विल आंसर क्वेश्चंस इफ देयर आर एनी. कोई क्वेश्चंस हैं तो पूछ लो. ऑसम. Okay. Next question.
It'll come in time. इट विल कम इन टाइम, इट्स ऑल पार्ट ऑफ वॉट वी आर डूइंग. जो अभी मैं पूछ रहा था वो पहले कराया गया था, जो अभी मैं पूछ रहा हूँ वो शायद आगे हम बताएंगे. बिकॉज वॉट वी आर गोइंग टू डू इन द नेक्स्ट थ्री लेक्चर्स इज आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द हिस्ट्री ऑफ मेथड एक्टिंग. वॉट इज मेथड एक्टिंग, द होल हिस्ट्री ऑफ मेथड एक्टिंग एंड द होल हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न एक्टिंग थियरी ऑल्सो. सो दैट इज द सब्जेक्ट मैटर फॉर द नेक्स्ट थ्री लेक्चर्स. लोग अभी भी नंबर वन पे अटके हुए हैं, कमाल है. सो ये डाउट जो है, ये क्वेश्चन का आंसर जो है, ये मैं दोबारा पूछ सकता हूं आफ्टर दीज थ्री लेक्चर्स, सो दैट You are absolutely clear. Are you absolutely clear with the definition of acting? You can raise your hands. Okay. Can I ask one more question? Morning. Okay. Okay, so what is it that we did last time? Can anybody tell? ऐसा क्या किया था हमने पिछली बार? Roughly.
Okay, Dikshita, definition of acting, correct. We discussed a lot of definitions, not just by Meisner. We discussed everything from dictionary to what Lee Strasberg has to say, what Stella Adler has to say, what all the greats. The slides are there in the notes section of the lecture. So if you want to go back, you can go back either by going there or by. Okay, correct. So is it clear? What is the difference between acting in theater and acting on screen? Kamaldeep or anyone else who wish to answer? Okay. These are very simple concepts that we are discussing. But should be absolutely clear in all of the students' mind, these small things. Badi badi baatein bahut ho sakti hain, but most of the times it is the small questions that people don't know. So these are, when I have designed this course, I have designed to answer those small questions that are there. Correct, Sucheta. Yes, Kamaldeep Singh, you wanted to say something. You can directly put it up in the chat. Performing art. मैंने अप्लाइड आर्ट वर्ड यूज नहीं किया था. मैंने बस ये बोला था कि स्क्रीन एक्टिंग इज नॉट परफॉर्मिंग आर्ट एंड स्टेज एक्टिंग इज अ परफॉर्मिंग आर्ट. आई डिडंट यूज द वर्ड अप्लाइड आर्ट. अभिनय डज अभिनय मीन एक्टिंग? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अभिनय? So what is the meaning of abhinay? Who are you carrying towards and to what are you carrying towards? Who are you carrying towards? The same questions. Who? Correct. These are very simple things. Please clear them in your mind once and for all. What is Rasanand? What is Ras theory? We'll do in Unit 3. But right now, if you remember this much, it is pretty much pretty good. So now I'm going to start the lecture. We are going to talk about the history of modern acting or history of method acting so that you understand. See what is the aim of these lectures, the next three lectures over around 50, 60 plus slides that we are going to do? It is the story of method acting. So we are going to cover how the modern acting theory developed in the last mostly 125 years. What you will be learning today, what you learn today in acting has evolved over the last 125 years. And whatever you'll be learning in acting as a craft goes back to these moments, which I am going to discuss as part of this lecture. So this is the story of method acting. See what Stanislavski had to say. Create your own method. Don't depend slavishly on mine. Make up something that will work for you. But keep breaking traditions, I beg you. This is a very, very powerful quote. ऐसा कुछ नहीं है. मेथड इज समथिंग दैट वर्क्स फॉर यू. आपका पर्सनल मेथड, ऑल्दो द वर्ड मेथड एज इज यूज्ड इज इन द अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट, बट एक्टिंग कैसे करें, बहुत सारे तरीके हैं एक्टिंग करने के. यू शुड फॉलो व्हाट वर्क्स फॉर यू. यू शुड नो व्हाट वर्क्स फॉर यू.
So this whole story started because few people were dissatisfied with what they were viewing. And it all started in Russia. Are you aware of this fact? Please raise your hands if you are. Okay, nobody responds. That's okay. So we'll begin with Russia, and I'll tell you that what was, please understand, this was a time when there was no cinema. We are starting at a time where there was no cinema. The only source of entertainment was performing arts or going in front of live actors and watching maybe theater, dance, puppet show, whatever it was. But there was no television, no cinema, no cinema halls. There were opera halls, there were theater halls, there were all kinds of things. And we are specifically starting with Russia, but more or less, commercial theater of that time had the same pattern. Okay. So this photograph, it says a lot about what theater was like at that time. Mostly across the world, it was the same. To some extent, it is the remnants of this system is there even now, that there is a star-based system. People used to just come to see stars. The other actors who were doing smaller roles were not considered much, and there was a huge difference in the craft level of the person who was the main performer and the other auxiliary performers. The method of preparing a play or learning acting was to imitate all the great actors of that time. So what mostly people used to do is they used to imitate. ये एक्टर ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी, मैं भी इसकी तरह परफॉर्मेंस करूंगा. आप अगर कोई थिएटर कंपनी ज्वाइन करेंगे, उस समय सिनेमा नहीं होता था, उस समय थिएटर होता था और शो पे शो होते थे. प्लीज अंडरस्टैंड, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन थिएटर एंड फिल्म इज द मीडियम, एंड इट इज ऑल्सो द फैक्ट दैट फिल्म आप एक बार करते हो, वो रिकॉर्ड हो जाती है और वो हमेशा के लिए रहती है. थिएटर, एवरी डे यू हैव टू रिक्रिएट योर परफॉर्मेंस, विच रिक्वायर्स स्किल. So when new actors used to join, they were told to copy the senior actors and just do. They were not trained in anything, maybe just physical theater or something like that, but they were told to copy. इसको copy करो और stage पे जाओ. So it was a corruptive process. It is like अगर आप एक sheet का xerox करोगे, फिर उसका xerox करोगे, फिर उसका xerox करोगे, फिर उसका photostat करते जाओगे down the line. Eventually जो original टेक्स्ट था और जो फाइनल टेक्स्ट था, उसमें बहुत ज्यादा नॉइज होगा, बहुत ज्यादा. सो उसी तरह का था. ऑडियंस भी ऐसे ही काम करती थी. ऑडियंस बोलती थी, ये पिछला एक्टर तो बहुत अच्छा था. दे वर नॉट ओपन टू न्यू थिंग्स, दे जस्ट वॉन्टेड टू गो एंड सी द सेम थिंग. सब मोटा मोटी काम होता था. दे वर नो, इट वॉज नॉट रिजेम्बलिंग रियल लाइफ. इट वॉज नॉट इवन लार्जर देन लाइफ. इट वॉज मेलोड्रामेटिक इज द वर्ड जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है. देयर वॉज लॉट ऑफ पेंटोमाइम एंड मेलोड्रामा इन द थिएटर ऑफ दैट टाइम. इंडिया में भी वही हाल, अमेरिका में भी वही हाल था. आई एम टॉकिंग अबाउट कमर्शियल थिएटर. आर्ट वाले लोग हमेशा से रहे हैं, पर वो एक बहुत ही नीश, एक बहुत स्मॉल ऑडियंस, इट्स अ वेरी स्मॉल ऑडियंस दैट्स देयर. So then, the first section of this is called the Russian Revolution, and it was started by Stanislavski. How many of you have heard this name? You can raise your hands. Or, okay, पूछ लिया आप तो मैंने. He is known as the father of modern acting. अभी देखिए, मैं उनकी लाइफ की स्टोरी आपको बताने वाला हूं, नॉट बिकॉज
क्योंकि ये लाइफ की स्टोरी आपको गूगल पे भी मिल जाएगी. माई आइडिया इज नॉट टू टेल यू हिज लाइफ स्टोरी, माई आइडिया इज टू टेल यू वट काइंड ऑफ अ पर्सन सेंसलावस्की वाज. दैट इज मोर इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. वट वर हिज क्वालिटीज एज अ पर्सन एंड वट वॉज इट इन हिम दैट ड्रोव हिम टू डिफाइन दिस मेथड. ही हैड टू गो थ्रू अ लॉट ऑफ स्ट्रगल. ही हैड टू गिव अप अ लॉट ऑफ थिंग्स just because he did not give up understanding. That's the punchline of his life, that he did not give up. He was from a very wealthy family. He did not usko kuch karne ki zaruri hai. His father had a business and all. He could have taken up the business and done 100 things with it, but he was interested in arts. He used to do his own thing to such an extent that his dad made a theater for him in the house where he used to perform puppet theater, his own theater, and his style was again the style of that time, imitating great actors of that time. He was not talented. Please understand this point. This is a very, very important point. Stanislavski was not a very talented actor. He was an average actor. He spent a lot of time. He wanted to improve. He wanted to get better. He wanted to be like the best actors of that time. He used to imitate them. He used to stand in front of the mirror. And that was his first technique. He started copying what jo ki us zamane ki common technique thi. He started copying all the great actors who were there at that time. But he was not liking it, and the people who were watching him perform as a kid and as a teenager also, they said, okay, very good, bahut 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 badhiya kiya. But he himself was not satisfied. His performance, according to him, was so bad, and his performance, he felt he was so bad, that he changed his name. His name originally was not Stanislavski. His name was Konstantin Alexeyev. He changed his name to Stanislavski so that people do not recognize him as being Alexeyev. He struggled a lot. He wanted to be good. He wanted to be good. He did a lot of amateur theater. Please understand, at that time, there was no TikTok, there was no YouTube, there was no film, there was no cameras. Entertainment industry was all about performing arts, of going on stage. So he did a lot of amateur theater in school, college, wherever he went, and he did not give up. Looking at his interest, his father said, you should join some good school. So he got him admitted to the Imperial Dramatic School of Moscow, which you can say at that time was the best school for learning acting. What more could you ask? If you want to become an actor, you're struggling to become an actor, you join the best school that is there for acting. That's what Stanislavski did. But he left the whole thing after 3 weeks. Now, you have to ask this question, why he did that? Dropped out in 3 weeks. 3 weeks, that's no time. Now, my question is not to give you these facts. My question is to ask the question, why did he drop out in those 3 weeks? Because he felt that they were doing the same thing. Their technique of learning acting was the technique of imitation. Of imitation. This is something that he had practiced and had rejected as a teenager. He said, "Ye to chuka hoon. Imitation is not working." वहां पे क्या होता था, टीचर कुछ करके दिखाता था और स्टूडेंट्स को वो कॉपी करना होता था. टीचर कुछ करके दिखाता था और स्टूडेंट्स को कॉपी. मेरे को अपने टीचर की कॉपी नहीं बननी है. आज की डेट में भी ये ही बहुत इंपॉर्टेंट चीज. व्हेन आई एम टीचिंग एक्टिंग और व्हेन वी टीच एक्टिंग, आई डू नॉट वॉन्ट यू टू फॉलो अ टेक्निक. आई ट्राई टू फाइंड एंड आई ट्राई टू वर्क ऑन एन इंडिविजुअल टेक्निक ऑफ अ स्टूडेंट डिफाइंड बाय द प्रिंसिपल्स गिवन बाय दीज पीपल. हर एक पर्सन की टेक्निक अपनी होती है. देर इज नो ब्लैंकेट टेक्निक. वी आर नॉट टीचिंग फिजिक्स और मैथमेटिक्स की ये इक्वेशन है, इसको याद कर लो. ऐसा नहीं है.
There are certain principles, but in art, all those principles can be tweaked and they have to be tweaked because हर एक बंदे को इंडिविजुअली एक्टिंग सिखाई जाती है. मैं ग्रुप में, इवन इफ देर आर 20 स्टूडेंट्स इन माई क्लास, ईच स्टूडेंट इज एन इंडिविजुअल, और मैं उसके लिमिटेशंस एक्सेट्रा देख के, मुझे भी करीब महीनों लगते हैं वो चीज समझने में कि उस स्टूडेंट में क्या चीज है जो उसकी चॉइसेस को, उसकी परफॉर्मेंसेस को अच्छी करेगी. सो सेंसॉस के साथ भी ये हुआ, उसने देखा कि या तो मैं एक करके दिखाऊं और बोलूं मेरी मेरी तरह करो उसको, आप मेरी कॉपी बन जाओगे. मेरी कॉपी बन के आपने क्या उखाड़ा, मतलब यू विल नॉट बिकम एन एक्टर हु विल इंस्पायर द ऑडियंसेस. ना, यू विल इंस्पायर द ऑडियंसेस ओनली व्हेन यू हैव योर ओन वे ऑफ वर्किंग, व्हेन योर इंडिविजुअलिटी इज इनग्रेन्ड इनटू द प्रोसेस दैट यू आर वर्किंग इन. अदरवाइज इट्स ऑल दिस स्टेंसिल अप्रोच. यू नो व्हाट अ स्टेंसिल अप्रोच इज, कि एक ही पैटर्न में सबको डाल दो. नहीं, ऐसे एक्टिंग नहीं सीखी जाती. और वही चीज स्टैनिस्लावस्की ने टीनेजर्स में रिजेक्ट कर दिया था कि इमिटेशन इज नॉट वर्किंग. सो व्हाट इज द नेक्स्ट बेस्ट थिंग यू डू, भाई मैं तो सीधा प्रोफेशनल थिएटर में कूद जाता हूं, देखी जाएगी. आई विल लर्न ऑन स्टेज, आई विल स्ट्रगल ऑन स्टेज एंड आई विल लर्न ऑन स्टेज. दैट इज व्हाट ही डिड. ही डिड नॉट गिव अप. He went ahead and joined professional theater and he joined number of theater companies. And usko ek cheez aa gayi thi ki let us try the naturalistic approach. Ek bar aisa bhi hua tha ki unki ek performance mein unki performance thi ki wo jail mein hai. To jaise aaj ki date mein log ki misunderstanding hoti hai acting ko leke, waisa hi unhone kiya. Unhone apne aap ko actual ek डंजन, जो फ्रेंच कासल का जेल था, उसमें अपने आप को डलवा दिया एक रात के लिए. अपने दोस्त को बोला मुझे लॉक कर दे और कल सुबह मेरे को निकालना. और रात को ही वांटेड टू इम्बाइब द फीलिंग ऑफ बीइंग इन जेल. और वो अपने डायलॉग्स वहीं पे बोलता रहा, वहीं पे करता रहा. अगले दिन सुबह उसको रियलाइज हुआ कि उसने कुछ नहीं सीखा. उसको सर्दी जुकाम और लग गया, उसकी तबीयत और खराब हो गई. So he tried a lot of such naturalistic, realistic sort of things, but none of them seems to be working. Par wo struggle karta raha. He did not give up. That's the motto of his life. He did not give up. Abhi I'm going to tell you, ek din uske life mein, dekhiye theater jo tha, he was very dissatisfied with what kind of theater was there at that time. And so were many other people who were associated with theater. He was young. He was 35 years old. He had 15 years of commercial theater experience with him. 15 years is a lot of time. Okay. But he was not satisfied with the training methods, with the theater of that time. He wanted a theater of his own. So he met this guy, Vladimir Danchenko. It is a very, very historic meeting of June 22nd, 1875 in the Slavic Bazaar, Moscow, in a theater, in a cafe like this. Iske private room book karke Stanislavski aur Danchenko ke beech mein meeting hui. वो मीटिंग 18 घंटे तक चली. अभी उस मीटिंग में क्या डिस्कस हुआ, एवरीथिंग. दे डिस्कस दैट फर्स्ट दे आर नॉट हैप्पी विद व्हाट द थिएटर इज, सेकंड दे वांट टू चेंज द थिंग. हाउ टू चेंज द थिंग, टू फॉर्म योर ओन थिएटर कंपनी. अपनी थिएटर कंपनी फॉर्म करनी है, करेक्ट. वो थिएटर कंपनी कैसे फॉर्म होगी, किन किन एक्टर्स, उस जमाने के कौन से एक्टर्स हैं जिनको हायर किया जा सकता है, किन कितने उसमें ग्रीन रूम होंगे, हर एक्टर का अपना ग्रीन रूम होगा, कितना बड़ा स्टेज होगा, कितनी ऑडियंस होगी, किस तरह के प्लेज होंगे, कौन आर्टिस्टिक डायरेक्टर होगा. तो बेसिकली 18 आवर्स में दे डिस्कस्ड एवरीथिंग एंड व्हाट केम आउट ऑफ दैट मीटिंग वाज द मॉस्को आर्ट थिएटर. प्लीज रिमेंबर दैट द मॉस्को आर्ट थिएटर इज स्टिल इन practice, it is still there. So this was the place where the modern acting was
researched and developed, and it was not done overnight. It took around 25 to 30 years to come up with the technique. 25-30 साल बहुत होते हैं. आप लोगों की उम्र भी नहीं होगी, आपकी उम्र से ज्यादा साल इन लोगों ने वहां काम करके जो मॉडर्न टेक्निक्स हैं उनको डेवलप किया था. इनिशियली इट स्टार्टेड दैट दे वांटेड टू चेंज द थिएटर, दे वांटेड टू मेक इट आर्टिस्टिक एंड नेचुरलिस्टिक. दैट वाज वेयर इट स्टार्टेड विद नेचुरलिज्म एंड रियलिज्म. ओके, अच्छा मैंने ये सारी स्लाइड्स बहुत इंफॉर्मेटिव ऐसी बनाई है. इसका एक पर्टिकुलर रीजन है. मैं इतने सारा इंफॉर्मेशन जनरली स्लाइड में डालना नहीं चाहिए किसी भी प्रेजेंटेशन में, बट आई हैव मेड दीज स्लाइड्स लाइक दिस स्पेसिफिकली बिकॉज आफ्टर द क्लास आई एम गोइंग टू पुट दीज लेक्चर्स ऑन दीज स्लाइड्स ऑन टू द लेक्चर डॉक्यूमेंट विच इज देयर विद द कोर्स, सो दैट आप इसको पढ़ सकें और आपको रिसर्च करने के लिए कुछ मिले. अदरवाइज 3-4 पॉइंट से ज्यादा एक स्लाइड पे होने नहीं चाहिए. सो I apologize if it looks very crowded, but this is the way I wanted it to be, so that there is a lot of information and so that when I put it up for you to read later on, you are able to read and you are able to find a direction towards what you want to research. So after in logon ne discuss kiya to in logon ne plays banana shuru kiya. So the first play that they did was our Fyodor. It doesn't matter what play they did or what they did. Matlab, what they did was more important than what play they did. 1898 mein pehla play hua. Jab play hua, to audience were a bit shocked because audience were used to a lot of fanfare in the theater of that time. This was a simple play. Usko simply unhone present kiya, naturalistic, realistic tarike se present kiya. To audience ke kuch samajh mein nahi aaya. And this play did okay, was not a, but kyunki audience itna shook up ho gayi thi, unke agle 4 play total flop ho gaye kyunki logon ko unka tarika samajh mein hi nahi aata. Now if I am a filmmaker and meri 5 film mein flop ho jati hai, but still I have resources to make a sixth film, what would I do? Will I go ahead and make the same thing that I am doing, or will I go and make a commercial film ki yaar thode se paise kama lete hain, thode se successful ho jate hain, uske baad dekhenge ki art ko side rakh denge thode time ke liye. Par Stanislavski aur Tenchinko ke beech mein bahut jhagda hua. Stanislavski, the ziddi person that he was, the he did not give up wali tendency that he had. He said hum to bhaiya waise hi kaam karenge, hum apne style ko change nahi karenge, हम जिस चीज को लेके हमने मॉस्को आर्ट थिएटर शुरू किया था हम उसको फॉलो करेंगे, करना ही है. दैट इज हाउ वी हैव टू डू इट, दैट इज व्हाट ही डिड. फिर उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, अगर इफ वी आर डूइंग दिस देन लेट अस सिट एंड ब्रेनस्टॉर्म एंड फाइंड आउट व्हाट वी कैन डू. देन दे रियलाइज दैट द राइटिंग स्टाइल ऑफ दैट टाइम वॉज नॉट मैचिंग देयर परफॉर्मेंस स्टाइल, सो दे नीडेड न्यू टेक्स्ट, दे नीडेड न्यू प्लेज टू डू, बिकॉज उस जमाने के जो प्ले लिखे जा रहे थे वो उस स्टाइल के हिसाब से लिखे जा रहे थे, ना कि इनके स्टाइल के हिसाब से. सो उन्होंने बहुत देनचेंको ने बहुत ढूंढा और उनको मिला एक यंग आदमी बाय द नेम एंटन चेकोव. नाउ हाउ मेनी ऑफ यू हैव हर्ड द नेम ऑफ एंटन चेकोव? नाउ ही इज अ ग्रेट प्लेराइट एंड उनके प्लेस स्कूल कॉलेज में बहुत होते हैं, सीनियर लेवल पे भी होते हैं और स्कूल कॉलेज लेवल पे भी होते हैं, तो हर लेवल पे होते हैं. तो चेकोव को डेंचेंको लेके आया. स्टैनिस्लावस्की एंड चेकोव डिड नॉट गेट अलोंग, उसका रीजन मैं आगे बताऊंगा आपको. तो उन्होंने सीगल नाम का एक प्ले चेकोव का उठाया और स्टैनिस्लावस्की ने उसको अपने स्टाइल से परफॉर्म किया. नाउ द ऑडियंसेस वर रेडी फॉर इट एंड टेक्स्ट और स्टाइल जब मिक्स हो गए तो ऐसा प्ले बना, इट वॉज अ रोरिंग सक्सेस. Why did this happen? Because Stanislavski did not give up his style. वो easily commercial उसमें जा सकता था, पर नहीं, उसने बोला मेरे life का ये purpose नहीं, मेरे को तो करना है काम, तो उन्होंने किया. और वो इतना success हो गया कि ये अगर आप ध्यान से इधर देखेंगे, ये Seagulls Moscow Art Theatre के पर्दे पे हमेशा के लिए imprint हो गई थी.
क्रिएटिव रीजंस के वजह से दीज पीपल डिड नॉट गेट अलॉन्ग, बिकॉज चेकऑफ का ये मानना था कि उसके प्ले हैज कॉमिक एंड ह्यूमरस एलिमेंट्स विच स्टैनिस्लावस्की का डिजाइन निकाल के नहीं ला रहा था. स्टैनिस्लावस्की का जो डिजाइन था वो इतना सीरियस और नेचुरलिस्टिक और रियलिस्टिक था. चेकॉफ ने बोला नहीं, इतना नेचुरलिस्टिक रियलिस्टिक नहीं है, मेरे एलिमेंट्स ऑल्दो दे आर टॉकिंग अबाउट द सोसाइटी, दे आर टॉकिंग अबाउट इंपॉर्टेंट थिंग्स इन सोसाइटी, इट इज अ लाइट प्ले, आई हैव रिटन इट वेरी लाइटली विद अ ह्यूमरस एलिमेंट, जो कि स्टैनिस्लावस्की नहीं निकाल पा रहा था. एंटन चेकॉफ मॉस्को आर्ट थिएटर के साथ जुड़े रहे और उन्होंने चार पांच आगे प्लेज किए और मॉस्को आर्ट थिएटर बिकेम अ ह्यूज सक्सेस. और क्या चाहिए आदमी को. मैंने अपने स्टाइल से प्ले बनाया, मैं 10 साल से थिएटर में काम कर रहा हूँ, 10 साल नहीं 7-8 साल से थिएटर में काम कर रहा हूँ. मैंने अपना, मेरा अपना खुद का थिएटर है, पैसे भी आ रहे हैं, आर्टिस्टिक अप्रिसिएशन भी मिल रहा है, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए. दैट इज हाउ अ नॉर्मल पर्सन वुड थिंक. नाउ वी गो इन टू द माइंड ऑफ स्टैनिस्लावस्की. उसको अपनी एक्टिंग पसंद नहीं आ रही थी. ही वॉज नॉट लाइकिंग वॉट ही वॉज डूइंग. अगेन ही सेड, एक शो और दो शो, तीन शो के बीच में परफॉर्मेंसेस वेरी क्यों होती हैं? ऐसा क्यों होता है जब एक्टर का मूड होता है तो परफॉर्मेंस अच्छी होती है? इतने सारे एक्टर्स हैं, कभी किसी का मूड कर रहा है, कभी किसी का मूड कर रहा है, ऐसे नहीं चलेगा. देर हैज टू बी सम कंसिस्टेंसी इन परफॉर्मेंसेस. ही वॉज नॉट सेटिस्फाइड. उसको अपनी खुद की परफॉर्मेंसेज इंस्पायरिंग नहीं लग रही थी. उसको लग रहा था कि मैं मसल मेमोरी से काम कर रहा हूं, मैं बोर हो गया हूं, मुझे आज शो में जाने का मन ही नहीं कर रहा है, क्योंकि मैं मैकेनिकली ये चीज कर रहा हूं, मुझे मजा नहीं आ रहा है. आप ध्यान से देखिए, इतना सक्सेसफुल होने के बाद, इतने प्लेज सक्सेसफुल होने के बाद, उनका स्टाइल सक्सेसफुल होने के बाद भी स्टैनिस्लावस्की सेटिस्फाइड नहीं थे. वो अभी भी ढूंढ रहे थे कि क्या करना है. ही वॉज थिंकिंग वॉट टू डू. सो इन 1906 ही रिजाइंड फ्रॉम द मॉस्को आर्ट थिएटर. कौन करता है? आप सोचो, आप बॉम्बे आए, आपने फिल्म इंडस्ट्री में ज्वाइन किया, आपने 3-4 फिल्में करी और आप हिट हो गए, आपके इंस्टाग्राम में लाखों फॉलोअर है, फेसबुक में वो है, सब लोग आपको सैल्यूट कर रहे हैं कि आप बहुत बढ़िया एक्टर है. आपको लग रहा है कि नहीं, मेरे को एक्टिंग में, अपनी एक्टिंग में मजा नहीं आ रहा, जबकि लोग कह रहे हैं कि आप बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हो. आप बोल रहे हो नहीं, मुझे एक्टिंग में मजा नहीं आ रहा. कौन करता है ऐसा? करते हैं. There are people like Irfan Khan and all who were dissatisfied with what they were doing and they kept doing something artistic every year, even if they did not earn money from it, even if they had to put their own money in it. For their creative urge, they do. So this is what he did. He resigned in 1906 to rethink his whole system. अभी ही वॉज 43 ईयर ओल्ड. सोचो, 43 ईयर ओल्ड सक्सेस, रिजाइन्स, गोज टू फिनलैंड और सोच रहा है. क्या सोच रहा है? देखो, टू ग्रेट एक्टर, दीज टू वर द बेस्ट एक्टर्स दैट वर देयर. वेर एवर दे वेंट, दे मेस्मराइज्ड पीपल विद देयर टेक्निक एंड द क्राफ्ट एंड द एक्टिंग. दे मेस्मराइज्ड इवन स्टैनिस्लावस्की. ही सेड, ये दो लोग कंटिन्यूअसली अच्छी परफॉर्मेंस कैसे करते हैं? क्या तरीका है? कैसे हो रहा है? दैट वाज हिज क्वेश्चन. सो ही वेंट एंड मेट दीज पीपल. ये स्टैनिस्लावस्की इनसे मिला था और इनसे पूछा था कि हाउ डू यू डू इट? एंड बिलीव मी, व्हाट दीज पीपल डिड नॉट हैव अ आंसर. They work too much on inspiration, or they, you can say these two actors were geniuses. But everybody in the performing art field cannot be a genius like these people. That was Stanislavski's question. हर कोई जीनियस नहीं होता है, हर कोई बॉर्न टैलेंटेड नहीं होता है. वो खुद बॉर्न टैलेंटेड नहीं था, उसको खुद की परफॉर्मेंस सही नहीं आती थी. बट स्टैनिस्लावस्की ये सोच रहा था, मुझे एलनोरा ड्यूज जैसा परफॉर्म करना है, मुझे ड्यूज ब्लश चाहिए, मुझे स्लोवेनिया की टेक्निक चाहिए, मुझे भी उनके जैसा ग्रेट बनना है, मैं एवरेज हूं, मुझे वैसा बनना है. क्या मैं बन सकता हूं, क्या मैं नहीं बन सकता हूं? क्या कोई तरीका है जिसके थ्रू किया जा सकता है? दीज आर द क्वेश्चन. और उसका आंसर उसको कहीं नहीं मिल रहा था, तो उसने अपने आप को बंद कर लिया और अपने जितनी, इसीलिए मैं कहता हूं टू मेक अ क्रिएटिव डायरी, टू हैव नोट्स
is very important. You should have a creative diary and you should keep notes of everything that you're doing. So he went back to his notes, jo 1998 se uske paas the, jab se Moscow Art Theater shuru hua tha, kaise usne banaya, kya kya plays kaise direct kiye, kaise usne roles ko prepare kiya, kaise usne wo sab usne usko study kiya, bar bar study kiya, experiment kiya, how to achieve cons, how to train actors, how to make an average talent a genius in acting. That was his answer, because he himself wanted to become great actor. But he struggled and he did not give up. He continued his research and his practice for 3 years. 3 saal tak usne research kara. Ek PhD level research keh sakte hain, aur wo kaam bhi PhD level ka tha. Success ko chhod ke aadmi jungle mein ja ke research kar raha hai. Aur phir usko aisa laga ki uske answer mil gaya hai. He had a system to train and prepare. और फिर वो वापस आ गया. मॉस्को आर्ट थिएटर इन दैट टाइम वर्ल्ड फेमस हो गया था कि भाई ये लोग तो कमाल है, ये लोग ऐसी चीज लेके आए हैं जो दुनिया ने ना देखी ना सुनी. स्टैनिस्लावस्की लेके आया एक सक्सेसफुल चीज को, आके उसने बोला मैं इस सबको बदलना चाहता हूँ. लोग बोल रहे थे क्या यार तुम क्यों बदलना चाहते हो, सब कुछ मत बदलो, सब अच्छा चल रहा है. इसने बोला नहीं मैं बदलूंगा. लोगों के में बहुत रिबिलियन हुआ, किसी ने उसकी बात नहीं मानी, सब झगड़ा कर रहे थे. बट ओवर अ पीरियड ऑफ 3-4 साल तक उनको रियलाइज हुआ कि हाँ जो ये चीज लेके आया है उसमें दम है, उसमें दम है. इस न्यू फाउंड टेक्निक को सिस्टम बोलते हैं. प्लीज ध्यान रखिएगा इस बात को, ये पॉइंट को नोट करिएगा. जो रशियन तरीका है एक्टिंग का उसको मेथड नहीं बोलते हैं, उसको लूजली सिस्टम बोलते हैं. मेथड इज समथिंग विच हैपेंड इन अमेरिका, वो भी एक स्पेसिफिक स्कूल में. सो जो मेथड का जो पापा है वो सिस्टम है, जो कि रशिया से आया था. स्टैनिस्लावस्की अभी भी खुश नहीं था. ये आदमी खुश ही नहीं था, ये आदमी खुश हुआ ही नहीं जिंदगी भर, मरते दम तक खुश नहीं हुआ. उसके चारों तरफ जितने लोगों ने उससे सीखा वो अमीर हो गए, वो खुश हो गए, बट वो आदमी कभी खुश नहीं हुआ. उसको वो हमेशा ढूंढता रहा और क्या अच्छा हो सकता है. बीच में फिर कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन आ गया, सब कुछ चेंज हो गया, उसकी पर्सनल वेल्थ उसके हाथ से चली गई, उनका थिएटर नेशनलाइज हो गया, उनको बड़े घर से निकाल के एक छोटे फ्लैट में शिफ्ट हो गया. बहुत सारी चीजें हो गई उनके लाइफ में और सब सब आर्टिस्ट की लाइफ में. पर उसने गिव अप नहीं किया, उसने बोला कि नहीं भाई मैं तो लगा रहूंगा, चाहे आप मुझे जिस कंडीशन में डालोगे मैं लगा रहूंगा. इतना वो लगा रहा कि जबकि पूरी दुनिया में उसका सिस्टम फैल गया था, उसने सिस्टम को ही रिजेक्ट कर दिया टुवर्ड्स द एंड ऑफ हिज लाइफ. ही सेड कि ही स्टार्टेड वर्किंग ऑन अ न्यू थिंग कॉल्ड फिजिकल एक्शन, जो कि मेयरहोल्ड उसका जो स्टूडेंट था उसके साथ मिलके ही स्टार्टेड वर्किंग ऑन दैट समथिंग व्हिच इज नॉट देयर इन एनी ऑफ हिज बुक्स. ही हैज रिटन 2 बुक्स, एन एक्टर प्रिपेयर्स एंड क्रिएटिंग अ रोल. 2 बुक्स, माय लाइफ इन आर्ट भी है, बट दैट्स मोर ऑफ अ बायोग्राफी. बट ये 2 टेक्निक वाली बुक्स हैं. बट प्लीज रिमेंबर, ये सब जो उसका काम था ये वो काम था जो उसने 1906 से लेके 1922 तक किया था. 1906 टू 1922 तक उसने जो काम किया था ये उस पे बेस था. उसने वो सब गिव अप कर दिया टू अ न्यूअर टेक्निक जिसके जिसके ऊपर कि वो सैडली बहुत काम नहीं कर पाया. उनकी मौत हो गई और मेयरहोल्ड जिसको वो अपना हेयर मानते थे, ये मानते थे कि ये मेरे काम को आगे ले जाएगा, सैडली ही वाज आल्सो किल्ड बाय द कम्युनिस्ट पीपल इन द नेक्स्ट 2 ईयर्स. तो उनका काम थोड़ा सा लटक गया बट खत्म नहीं हुआ. आगे जाके यूरोप एंड ऑल में उसके ऊपर बहुत काम हुआ था, बट इट इज नॉट एट्रीब्यूटेड टू हिम. ये 2 लोग मेयरहोल्ड, वही मैंने अभी आपको बात करी कि मेयरहोल्ड भी असैसिनेटेड बाय द कम्युनिस्ट रेजिम, हिज वर्क वॉज कंटिन्यूड इन यूरोप. अभी देखिए 1934 में
जब उन्होंने अपनी पुरानी टेक्निक को गिव अप कर दिया था, एक एक्ट्रेस अमेरिका से आई थी उनके पास, उनका नाम था स्टेला एडलर, जो कि ग्रुप थिएटर, ये सब आप आगे जाके सुनोगे ये सब नाम, ये स्लाइड के ऊपर मैं आगे जाके भी आऊंगा। वो पेरिस में उनके साथ 5 हफ्ते के लिए कुछ सीखा था। 5 हफ्ते में स्टेला एडलर ने सीखा था, और जो उन्होंने सीखा उसने अमेरिका में खलबली मचा दी। अब वो खलबली कैसे मची थी, वो अगले लेक्चर का वो है, क्योंकि अमेरिकन कम टू अमेरिका, व्हेन द सिस्टम केम टू अमेरिका एंड हाउ डिड इट डेवलप ओवर देयर। सो ये मेयरहोल्ड, सो ये पूरे जो हमने इसकी स्टोरी सुनी थी उसका ये याद रखिएगा कि स्टैनिस्लावस्की वाज नॉट बोर्न अ जीनियस एक्टर, ही हैड अ डिजायर टू बी ग्रेट, एंड इफ नॉट बाय टैलेंट, उसका ये था कि टैलेंट नहीं भी हो तो ट्रेनिंग और हार्डवर्क से हम एक साइंटिफिक टेक्निक से क्या अच्छे बन सकते हैं, जो कि आज हर हर स्कूल में यूज हो रहा है। एक्टिंग इज नॉट डिपेंडेंट ऑन टैलेंट सोलली, आदमी को ट्रेन किया जा सकता है, जो कि आपको भी ट्रेन, किसी को भी ट्रेन किया जा सकता है, बिकॉज ही नेवर गेव अप। अभी उनकी लेगेसी जो थी इज बींग कैरीड फॉरवर्ड बाय दीज फॉलोइंग पीपल। इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बट मैं आपको जनरली बता रहा हूं कि ये लोगों ने स्टैनिस्लावस्की के काम को आगे ले गए थे। ये है अच्छा, और ये तीन जो थे, ये तीन लोग, एक सेकेंड, ये तीन लोग जो हैं, ये तीन लोग, ये एग्जैक्टली स्टैनिस्लावस्की जैसे थे। इन तीनों ने स्टैनिस्लावस्की की टेक्निक को रिजेक्ट कर दिया था सीखने के बाद। ये तीनों उसके स्टूडेंट थे, ये तीनों डिससेटिस्फाइड थे, ये तीनों ने उनकी टेक्निक को रिजेक्ट कर दिया था, ये तीनों ने सोचा था कि इसके आगे भी सब कुछ है। ये तीनों मॉस्को आर्ट थिएटर के पास आउट्स हैं, और मॉस्को आर्ट थिएटर में इन लोगों ने काम किया था, और ये तीनों ने एक कुछ नई चीज लेकर के आए थे थिएटर में। अभी हम इसको डिस्कस करेंगे। ये दो लोग जो थे, इन दोनों का नाम मैंने इसलिए लिया है कि ये दो लोग स्टैनिस्लावस्की के काम को अमेरिका ले गए थे, और स्टेला एडलर, जैसे मैंने बोला, इज द ओनली अमेरिकन एक्ट्रेस जिन्होंने स्टैनिस्लावस्की से डायरेक्टली सीखा है, 5 हफ्ते के लिए सीखा है, पर डर सीखा है। अभी ये तीन लोग, यू कैन से स्टैनिस्लावस्की, मेयरहोल्ड, वेक्टेनगॉफ एंड चेकॉफ, ये चार लोगों ने जो चीजें डेवलप करी हैं वो चीजें सिस्टम के अंदर आती हैं, वो रशिया में डेवलप हुई थी, और वो बहुत ही बड़ा रेवोल्यूशन था। और वो चारों चारों स्कूल्स अलग अलग हैं, हालांकि उनका बेस स्टैनिस्लावस्की की टीचिंग है, बट ये चारों स्कूल्स अलग अलग हैं। ओके, ब्रीफली मैं एक एक स्लाइड में बताऊंगा आपको, एक एक मिनट के अंदर, कि ये रेबेल्स लोगों ने क्या किया था। मेयरहोल्ड, जैसा कि मैंने पूछा था, टुवर्ड्स द एंड ऑफ हिज टाइम, टुवर्ड्स द एंड ऑफ स्टैनिस्लावस्की टाइम, ही अग्रीड विद मेयरहोल्ड्स प्रोसेस ऑफ बायोमैकेनिक्स। ही सेड रियलिज्म और नेचुरलिज्म में मजा नहीं है, हमको उससे ऊपर उठना है। सो ही डिवाइज्ड अ फॉर्म ऑफ फिजिकल एक्सप्रेसिवनेस एंड फिजिकल थिएटर, और इसके थिएटर बहुत ही फिजिकली एक्सप्रेसिव होता था, रादर देन द नेचुरलिस्टिक। और एंड टुवर्ड्स द एंड ऑफ हिज लाइफ ही स्टार्टेड वर्किंग विद स्टैनिस्लावस्की टू डेवलप अ न्यू थियोरी, जिसको कि डेवलप दोनों नहीं कर पाए, क्योंकि स्टैनिस्लावस्की की भी डेथ हो गई और 2 साल बाद मेयरहोल्ड की भी डेथ हो गई। सैडली वेक्टेनगॉफ के साथ भी सेम हुआ था। ही वॉज द फाउंडर ऑफ द ग्रोटेस्क एस्थेटिक्स, अगेन वो रियलिज्म और नेचुरलिज्म से ऊपर उठ के एक प्लास्टिक रियलिज्म की बात करते थे, कि लोग रियल लाइफ देखने के लिए स्टेज पे नहीं, ऑडियंस, रियल लाइफ वैसे ही बहुत डिप्रेसिंग होती है, वो देखने के लिए नहीं जा रहे हैं, वो लार्जर देन लाइफ चीजें देखने के लिए आते हैं थिएटर में। वो ये देखने के आते हैं कि क्या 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 ग्लोरी है थिएटर की, और शो बाय शो, हर शो अलग है, हर शो में एक स्ट्रक्चर अलग है। सो अगेन स्टैनिस्लावस्की डिसएग्रीड विद हिम, ही रेबल्ड अगेंस्ट स्टैनिस्लावस्की, लेटर ऑन स्टैनिस्लावस्की अग्रीड विद हिम, बट ही आल्सो डाइड अर्ली बिकॉज ऑफ कैंसर। आज की लास्ट स्लाइड, माइकल चेकॉफ, ये एक बहुत ही अतरंगी आदमी थे,
इनके बारे में हम डिटेल में थोड़ा पढ़ेंगे, क्योंकि ये अपनी टेक्निक को इंडिविजुअली लेके अमेरिका भी गए थे, एंड अमेरिका में भी इन्होंने काफी सारे एक्टर्स को इंडिपेंडेंटली इन्फ्लुएंस किया था. ही हैड द पावर ऑफ इमेजिनेशन. ही सेज इमोशनल मेमोरी तक हम क्यों सीमित रहे. इमोशनल मेमोरी तो आपकी एक्सपीरियंसेस पे बेस्ड होती है. तो क्या एक एक्टर की का जो रेपर्टरी ऑफ वर्क है, इट शुड बी ओनली एसोसिएटेड विद द काइंड ऑफ इमोशनल मेमोरी दैट दैट इंडिविजुअल एक्टर हैज इन लाइफ. ही सेड नो, वी हैव टू हैव अ इमेजिनेटिव क्रिएटिव विजुअलाइजेशन. एटमोस्फेरिक्स पे बहुत काम करते थे, साइकोलॉजिकल जेस्चर पे काम करते थे. ये एक बहुत ही क्रिएटिव कलरफुल विजुअलाइजेशन से भरी हुई थियरी है, एंड हिज वर्क इज एक्सट्रीमली पावरफुल इन द फील्ड ऑफ कैरेक्टराइजेशन. अगर आपको कैरेक्टराइजेशन में मास्टरी करनी है तो बिना चेकऑफ के काम को समझे हुए कैरेक्टराइजेशन में मास्टरी करना बहुत मुश्किल है. बिहेवियरल वर्क के लिए आप सैनफोर्ड माइजनर के पास जा सकते हैं, स्टेला एडलर के पास जा सकते हैं, बट क्रिएटिव कैरेक्टराइजेशन के लिए आपको चेकऑफ के काम को स्टडी करना ही पड़ेगा. सो दैट वॉज इट फॉर टूडे. वी आर गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट वीक, एंड मैं आपको कुछ होमवर्क दे सकता हूं आज. किसी को कुछ पूछना है तो प्लीज पूछ लीजिए. किसी को कुछ पूछना है तो प्लीज पूछ लीजिए. आई होप आई एम क्लियर विद दिस. यू हैव टू अंडरस्टैंड द पर्सन एंड नॉट जस्ट हिज लाइफ स्टोरी. हिज लाइफ स्टोरी एंड डेट्स एंड कब क्या हुआ डज नॉट मैटर. वॉट मैटर्स इज वॉट काइंड ऑफ पीपल दीज वर. किस तरह के लोग थे ये, क्या उनको ड्राइव करता था, ये समझना बहुत. हाँ, डाउट अगर कुछ है तो प्लीज पूछ लीजिए. वन येस yes, जो भी है. I'll just check who it is. No, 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 no. Okay. So I'm assuming you don't have any doubts and everything is pretty much clear. So with that, I'm stopping the recording now.